इंस्टा यूज करती हो क्या? हेलो कैंडल। अरे आशिक आवाज नहीं आ रहा है क्या? हाँ, आशिक यार। तुम इंस्टा यूज करते हो क्या? इंस्टाग्राम? नहीं, मैं तो पुराने जमाने की हूँ, नहीं मेरे नहीं, ये तुम अगर ऐसे बोलती कि नहीं पहले यूज करती थी चलता, सारे लड़कियों का सेम डायलॉग है, नहीं कुछ अलग बोलो। अरे सीधा मतलब है ना, वो देना नहीं चाहते हैं और क्या। क्योंकि तू है ना इसलिए। ऐसे मारे। मतलब मैं हूँ इसलिए, मतलब क्या मतलब। हाँ, सही है, सही से। अरे मतलब तुम्हारा वॉइस बहुत क्यूट है ना मोहब्बती, इसीलिए। क्या बोल रहा? आवाज नहीं आ रही है, पता नहीं। अगेन आवाज क्यूट है। मेरे को तो नहीं लगा रहा आज तक। तारीफ करनी भी है, कम से कम ढंग से कर। अरे हाँ हेलो बोलो, मेरे को थोड़ा घर पे बुलाया था। अरे अरे मतलब मैं बोल रहा हूँ ना, कि तारीफ करनी है थोड़ा ढंग से कर। ये क्या मतलब, आवाज क्या मतलब आवाज। बोला वॉइस बहुत क्यूट है तुम्हारा। अच्छा। अभी जीवन वो है। सब कर रहे हैं, मारो First इसको। blood. तुम्हारे चक्कर में मैं न मर जाऊं। ये मेरे अकाउंट में पैसे आ गए 600 रुपया। वाह वाह पार्टी। अरे कैंडल मेरे को एक्सपेक्टेड था यार, आशिक का झगड़ा है अबे बहुत। दो लोग हेडेड पड़ रहे हैं, लेकिन मरे नहीं। हाँ, यहाँ पे सारे डैमेज है यहाँ पे। एक नॉक था, अबे जा घुस जा। क्या घटिया इंसान है भाई ये। Double kill. इसको तो गेम छोड़ देना चाहिए। कैंडल कैंडल मुझे पता है वो आशिक है ना, इसलिए तुम इंस्टा आईडी नहीं दे रहे हो। एक काम करना, तुम प्राइवेट में मेरे को दे देना, ठीक है? मतलब आज से क्या होना, जैसे कि तू ये तो बोल रहा है जैसे कि मेरे को सभी दे रखा होगा इन्होंने। नहीं नहीं, तो थरकी आदमी है ना इसलिए। वो भयंकर। ये बहुत गंदा लड़का है, पता है? बड़का आशिक बहुत गंदा है, सबसे फ्लर्टिंग करता रहता है। हम एकदम शुद्ध लड़के हैं, तुम ही से बात करते हो। झूठी मोहब्बत अरे तो सच्ची ठहरती है। First blood. क्या? झूठी मोहब्बत तो सच्ची ठहरती है। बहुत सही ख्वाब है यार, अभी जाओ। हाँ, तो सारे हेल कर देगा वो, तब जाके जाते ही। यहाँ पे जो फटा हुआ 2 का वेस्ट है। रिपेयर किट दे, रिपेयर किट दे, जल्दी रिपेयर किट दे। कैंडल रिपेयर किट देना, एक बड़ा है। ले इधर ले, अरे भाई ले।
इतना आशी तू ना बड़ा थरकी आदमी है। क्वावा और हम बैठे हैं, तू प्रीति प्रीति बुलाई इसलिए चला गया ना। मैंने क्वापा को ऑनलाइन देखे, प्रीति मेरे को बुलाई थी। Double kill. स्क्रीन हिल गया मेरा एक बार, पता नहीं मेरा स्क्रीन वाइब्रेट हो रहा है। 2 दिन हो गए बीमारी निकल गई। पता है मेरी एक्स मेरे को मैसेज कर रही है, पैसे आए कि नहीं अकाउंट। हमारी तो भाई वही नहीं। अरे मेरे को ना टॉप अप करना था ना, इसलिए अभी तो मतलब अकाउंट में पैसे नहीं मेरे। तो मेरे एक्स पैसे वाली है, तो मैंने इसे पूछा कि 500-600 दे दो। उसको मालूम है मैं ऐसे गेम में मैं खर्चा करता हूँ, तो हाँ ठीक है दे रहा हूँ। अभी उसने दिए थे। देख मेरे को कोई लाज शर्म नहीं है, मैं इसको दोस्त मानता हूँ इसलिए पैसे मांग रहा ऐसे तो कैंडल मेरे को भी दे देगी ना, फिर कैंडल मेरी एक्स तो ठहरी तो। हूँ। क्या? दूसरी देगी कैंडल तो तू देगी। मेरे को कोरोना है, मत मांगिए। First blood. इमोट मार, इमोट मार, आशिक इमोट मार। कहाँ गए तुम? इमोट मार, Double kill. मैं मारूंगा डेजर्ट गर्ल। अबे यार हम नहीं मार सकते। आओ कैंडल मेरे को बचा। कैंडल बचाओ अपने दोस्त को। तू भी मर गई। भड़का जो हवा नहीं लग रहा बंदा कहाँ पे। मारना भड़का, भड़का। नहीं ये बंदा भी भड़का जी को मार के चला गया। मार दिया। मैं वो हेड भड़का। है, वन शॉट हाँ हेड। मेरा वो लेने का कोशिश कर रहा था। अरे हेल भी करो लो मैडम जी। क्या जल्दी ये देना, फिर मार खाएगा। ओ